हेलो एवरीवन, आज है मेरी 9 मंथ प्रेगनेंसी का डे 25। सुबह सुबह आज काफ़ी अच्छा फ्रेश फील हो रहा था तो कुछ सोचा बना लिया जाए। मैंने आलू उबाल लिए थे सैंडविच के लिए, लेकिन विवान के पापा ने बोला क्या हमेशा सैंडविच सैंडविच खाते हैं, तो कुछ नया बना। नया के नाम पे मैंने ब्रेड पकोड़े बनाए। फिर आज हम सब ने बैठ के एक साथ खाया, घर का काम खत्म किया एंड विवान को नहलाया। नहला के इसकी एक्टिंग शुरू हो जाती है। फिर पता नहीं आजकल मुझे क्या हो रहा है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है, बीच बीच में सांस रुक जाती है, जिसकी वजह से काफ़ी दिक्कत हो रही है। जैसे थोड़ा अच्छा फील हुआ, फिर मुझे थोड़ा सामान लेने जाना था बाहर, वो लेके आई एंड घर पर आकर पनीर की सब्जी बनाई। खाना बनाते बनाते अचानक से बर्फ़ खाने का मन करा तो वो खाई। उसके बाद मेरे हस्बैंड को उस दिन नान काफ़ी ज़्यादा पसंद आए थे, तो उन्होंने बोला आज फिर से नान बना, नान खाएंगे। तो पहले मैंने और उन्होंने खाया, फिर विवान को खिलाया। आज एक्सरसाइज करी थी थोड़ी सी, लेकिन उसकी वीडियो मैं शूट कर नहीं पाई। बाय, मिलते हैं कल के ब्लॉग में।